पता नहीं हमने लोगों का क्या बिगाड़ा है और लोग बाग हमारे साथ ही ऐसा क्यों करते हैं। क्योंकि कुछ दिन पहले हमने स्विफ्ट डिजायर को मॉडिफाई करवाया था, जिसमें हमारा बहुत ही ज्यादा खर्चा हो गया था और मॉडिफाई कराने के कुछ ही दिनों बाद इसी भाई ने इसका बम्पर ही तोड़ दिया। पता नहीं लोग बाग हमारे साथ ऐसा ही क्यों करते हैं। साथ ही में गाड़ी में बहुत सारे स्क्रैच भी कर दिए थे। ये सब देखकर तो मैं बहुत ज्यादा दुखी हो जाता हूँ। इतने में अपने राज भैया खोल लेते हैं गाड़ी का आगे वाला बोनट, क्योंकि बहुत दिनों से इस बोनट की भी सफाई नहीं की थी हमने और बोनट के अंदर भी बहुत सारा कचरा चला गया था। साथ ही में वाइपर की टंकी भी खाली हो गई थी, इसलिए वाइपर की टंकी को भी फुल करते हैं। और अब हमें करनी थी इस गाड़ी की वॉशिंग। और उससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही में इंस्टाग्राम से वीडियो देख रहे हो तो अपनी इंस्टाग्राम आईडी को भी फॉलो कर लेना। आखिरकार हमने अपनी गाड़ी धोई। मिलता हूँ आप सभी को नेक्स्ट ब्लॉग में।